فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. से कदबी जैसी हालत थी आले फिरौना फिरौन की आले फिरौन की वल्लजीना और उनकी जो मिन कबलिही उनसे पहले थे कफरू उन्होंने कुफर किया फेल माजी है मुजारे की कोई अलामत भी आपको इसमें नजर नहीं आ रही इससे पता चलता है कि क्या है फेल माजी फेल माजी में माजी वाला तर्जमा करेंगे उन्होंने कुफर किया बियायतिल्लाही अल्लाह की आयात का फअखज़हुम फिर पकड़ लिया उन्हें अल्लाहु अल्लाह ने बिज़ुनूबिहिम बवजह उनके गुनाहों के स्टूडेंट स्क्रीन आज शेयर नहीं होगी आज इंटरनेट इशू है मौसम के खराब होने की वजह से तो इसलिए सिर्फ आप जो है ना अपने अपने मुसफ पे खुद ही देखें स्क्रीन शेयर की जाएगी तो फिर इशू हो जाएगा इन्नल्लाहा बेशक अल्लाह कवीयुन बहुत कुवत वाला शदीदुल इकाब सख्त सजा वाला है ज़ालिका ये भी अन्नल्लाह बवजह इसके कि अल्लाह लम नहीं यको है वो मुगैरन तब्दील करने वाला नियमतन किसी भी नेमत को अल्लाह किसी भी नेमत को तब्दील करने वाला नहीं अनआमा इनाम किया उसने हा जिसे अला कौमिन किसी कौम पर यहाँ तक के युगजीरो वो तब्दील कर दे वजरा युगजीरो तगजीर बाब तफ़ईल से है यानी एहतमाम और प्लानिंग के साथ उसको बदलना आहिस्ता आहिस्ता तदरीजन बतदरीज माँ उसे जो भी अनफुसिहिम उनके नफ्सों में है वह अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह समीउन खूब सुनने वाला अलीमुन खूब जानने वाला है कदा भी जैसी हालत थी आले फिरौना आले फिरौन की वल्लज़ीना और उनकी जो मिन क़ब्लिहिम इससे पहले थे अच्छा यहाँ पे ना एक चीज आपको थोड़ी यहाँ पे नोट की आले फिरौन नहीं होना चाहिए था क्योंकि ये तो मुजाफी ले है फिरआउन की आल तो कोई बता सकता है आप में से कि फिरआउन मजरूर क्यों नहीं है हालांकि ये तो मुजाफी ले की सूरत में मजरूर होना चाहिए था गैर मुनसरिफ है माशाल्लाह गैर मुनसरिफ है क्योंकि फिरआउन गैर मुनसरिफ है और गैर मुनसरिफ अफोर्ड नहीं करता जेर को तो उसमें जेर की जगह पे क्या आता है जबर आती वल्लज़ीना और उनकी जो मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे कज़्ज़बू उन्होंने जुटलाया कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु तकज़ीब बाब तफ़ईल से है बिआयातिल्लाह बिआयाति आयात को रब्बिहिम अपने रब की फअहलकनाहु फा तो अहलक हलाक किया ना हमने
हम उन्हें भी जुनूबिहिम बवजह उनके गुनाहों के। जुनूब का वाहिद क्या होगा? जुनूब जमा है, इसका वाहिद क्या होगा? ذنب واغرقنا اور غرق کر دیا ہم نے آل فرعون آل فرعون کو وکل اور سب کے سب کو کانو تھے وہ ظالمین ظالم اور سب کے سب کیا تھے ظالم تھے ان بے شک شر بدترین الدواب جانداروں میں عند اللہ اللہ کے نزدیک الذين وہ ہیں جنہوں نے کفر و کفر کیا فہم پس وہ لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے الذين وہ لوگ جو عاہدتا عاہدتا کا کوئی صیغہ بتا سکتے یہ بھی کہ یہ ماضی ہے یا مضارع عاہدتا ماضی ہے اور اس کا صیغہ کیا ہے ماضی ہے واحد مذکر غائب ہے یا حاضر ہے دیکھیں تھوڑا سا واحد مذکر احدتا ضربتا ضربتما ضربتم تو واحد مذکر حاضر عہد لیا تو نے ویسے تو اس کا یہ مطلب ہونا تھا نا عہد لیا تو نے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی جا رہی ہے تو پھر ادب کے ساتھ ہم اس کو کہیں گے عہد لیا آپ نے تا یعنی تا پر زبر ہو مضارع کی کے اندر تین طرح کی تا آپ کو ملے گی ایک تا زبر والی ایک تا زیر والی ایک تا پیش والی زبر والی تا ہو تو واحد مذکر حاضر زیر والی تا ہو تو واحد مؤنث حاضر پیش والی تا ہو تو جمع واحد متکلم منہم ان سے ثم پھر ینقضون وہ توڑ دیتے ہیں عہدہم اپنے عہد کو فی کل ہر مرتن بار وہم اور وہ لا یتقون نہیں مڈرتے فَإِمَّا پھر اگر تَسْقَفَنَّهُمْ آپ پائیں انہیں فِي الْحَرْبِ جنگ میں فَشَرِّدْ تو مار بگائیں بِهِمْ ان کے ذریعے من انہیں جو خلافہ پیچھے ہیں ہم ان کے لَعَلَّهُمْ شاید کہ وہ یذکرون وہ نصیحت پکڑیں اب آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی آپ نوٹ کیجئے گا کہ ایسی بات ہوتی ہے جس کا تعلق نا دل کے ساتھ ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو صیغہ استعمال کیا ہے وہ مزید فی کا باب تفعیل ہے جیسے تبلیغ کے لیے یوز کیا گیا پھر تکذیب کے لیے استعمال کیا گیا پھر ابھی یذکرون ہے تو اس پہ آپ دیکھیں کہ یہ سارے کام ایسے ہوتے ہیں جو ایک دم نہیں ہوتے انسان ایک دم نصیحت نہیں پکڑتا انسان ایک دم کسی چیز کو جھٹلاتا نہیں ہے کفر کر سکتا ہے لیکن جھٹلانے کے لیے جو ہے نا اس کو کوئی ٹھوس وجہ اس کے پاس ہوتی ہے دل سے انکار کرنا تو یہ فرق ہوتا ہے حالانکہ میننگ تو ان کا سیم ہوگا لیکن ہم نے تھوڑا غور و فکر کرنا ہوتا ہے وَإِمَّا اور اگر تخافن آپ واقعی خوف رکھتے ہیں من قوم ان کسی قوم سے خیانتن خیانت کا فم بھی پس پھینک دیجئے الیہم طرف ان کے علی سوا ان برابری پر ان اللہ بے شک اللہ لا یحب نہیں وہ پسند کرتا الخائنین خیانت کرنے والوں کو
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم. यहाँ पे अहले मक्का को आले फिरौन के साथ तशबीह दी जा रही है कि तुम भी आले फिरौन की तरह ही हो। कैसे? इंजाम के लिहाज से। तो इंजाम जिनका सेम होता है उनकी इब्तदा भी सेम होती है। दोनों ने अल्लाह का इंकार किया था तो इसलिए कहा जा रहा है कि उनका हाल फिरौन जैसा है कि फिरौन भी जब गर्क हुआ था और आले फिरौन जब फिरौन और उसकी जमात वाले समंदर में डूब गए थे तो वो पीछे क्या क्या छोड़ के आए थे, अपनी शान, अपनी शौकत, अपने चश्मे, अपने महल, कितना कुछ था जो वो छोड़ के आए थे और कोई भी उनके काम नहीं आया। तो इसी तरह अहले मक्का भी जब बदर के मैदान में आए थे बड़ी शान शौकत के साथ, बड़े गरूर के साथ, बहुत माल पीछे छोड़ के आए थे, लेकिन जब वो बदर में आए तो उनका क्या इंजाम हुआ कि वो मारे गए। الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم, उनको पुश्तों पर उनके चेहरों पर मार पड़ी फरिश्तों से। तो फिरौन वाले और ये अहले मक्का वाले, इनकी हालत बिल्कुल ठीक है, सेम सेम है। और इससे पहले जो कौमें आई थी, कौम नूह, कौम आद, कौम समूद, उन सब कौमों पर भी तो अजाब आया था। तो अजाब के मामले में ये सारे एक ही जगह है। क्यों क्यों ये वजह क्या है कि वो अल्लाह ताला ने उनको उनके गुनाहों की वजह से पकड़ा था। तो सबका यही हाल है कि उनकी सारी की सारी नेमतें वही की वही पड़ी रह गई और अल्लाह सुबहान ताला एक लम्हे के अंदर उनको ख़त्म कर दिया बवजह उनके गुनाहों की। अब अहले मक्का पर प्रॉपर कोई समंदर का अजाब नहीं आया था, पानी का, ना ही कोई चीख का, ना ही हवा का, लेकिन जंग की सूरत में। पहली कौमों को जंग करने की परमिशन नहीं थी लेकिन इस्लाम में जंग करने की इजाज़त दी गई। तो जंग की सूरत में जब उनको शिकस्त मिलती है और उनके सारे बड़े बड़े सरदार मारे जाते हैं और लोग मारे जाते हैं तो यही उनके लिए बहुत बड़ा अजाब था। إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ, जो अल्लाह के साथ टक्कर लेता है, अल्लाह के साथ जंग के लिए निकलता है तो बेशक अल्लाह बहुत सख्त सजा वाला है। ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً, ये इस वजह से है कि अल्लाह किसी इंसान के लिए नेमत को तब्दील नहीं करता जब वो किसी को नेमत देता है। यानी इस आयत का मतलब यह है कि अल्लाह जब किसी बंदे को नेमत देता है तो अल्लाह उस बंदे की नेमत को वापस नहीं लेता। हत्ता युगशिरु मा बिअन्फुसिहिम, हत्ता कि वो बंदा उस नेमत की कदर नहीं करता, वो अपने नफ्स को तब्दील कर देता है, उसकी अंदरूनी कैफियत चेंज हो जाती है, यानी उसके ईमान में तब्दीली आ जाती है तो फिर उससे उसकी नेमत छीन ली जाती है। जो इनके दिलों में है यानी इतकाद और नियत, ये जब तक नहीं बदलेगी इनसे नेमतें नहीं छीनी जाएंगी। जब इनका इतकाद, इनकी नियत चेंज हो जाएगी तो इनसे नेमतें भी छीन ली जाएगी। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि किसी कौम को अपनी अल्लाह ताला जो नेमत अता करते हैं वो उस सूरत में महरूम होता है वो बंदा उसे, जब वो अपने अकायद, अमाल, इखलाक को बदल कर अपने साथ मुंसलिक कर देता है। वो इस नेमत के मुस्तहिक फिर हरगिज नहीं रहते। मसलन ईमान की बजाय कुफर करना शुरू कर देता है, शुक्र की बजाय ना शुक्र ये इख्तियार कर लेता है, नेकी की बजाय गुनाह करने लगता है, तो फिर अल्लाह क्या करते हैं उस वक़्त उस बंदे से अपनी नेमत वापस ले लेते हैं और इसे मुख्तलिफ किस्म के अजाब में मुबतला कर देते हैं। फिरौन की कौम और कुरैश को अल्लाह ताला ने बड़ी शान शौकत और खुशहाली से नवाजा था लेकिन इनसे अपनी नेमतें छीन ली, इन दोनों को ख़त्म कर दिया। क्यों? क्योंकि इन्होंने
उस दौर के अंदर मुसलमानों पर बड़ी जिल्लत रसवाई का मुजाहरा किया और दूसरों की ज़िंदगी को बड़ा मुश्किल बनाया। अपने में अकड़ और गुरूर पैदा हो गया। इन्होंने उस नेमत की कदर नहीं की, शुक्र की बजाय इन्होंने कुफर इख्तियार किया। तो उसका क्या इंजाम हुआ कि उनको उनके बद अमालियों की सज़ा मिली और उन्हें ख़त्म कर दिया गया। तो इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि इफ़राद का जो बिगाड़ है, नफ्स का जो बिगाड़ है, वो नेमतों के छीनने की वजह बनता है। जब आपके अंदर खोट आ जाती है, जब आपके अंदर आपकी अंदरूनी कैफियत बदलती है, तो फिर हालात भी चेंज हो जाते हैं। तो करना क्या है, अफराद की तरबियत करनी है। अफराद की तरबियत करेंगे तो हमारी हालत चेंज हो जाएगी। आज हम रोना रोते हैं कि हमारे मुआशरे के अंदर मुसलमानों की वो इज्जत, वो काम और रुतबा नहीं है। तो ऐसा क्यों है? तो ये उसी वजह से है क्योंकि आज हमें अपने इस्लाम की, दीन की नेमत का हक नहीं अदा किया। अल्लाह ने जो शऊर दिया उसके बावजूद बेश लाशऊरी वाले काम करते जा रहे हैं, उनकी केयर नहीं करते, कदर नहीं करते। इस वजह से हमसे वो नेमतें छीन ली जाती हैं। तो अब याद क्या रखना है कि अल्लाह हम पे जुल्म नहीं करते। पिछली आयत में अल्लाह ने बताया था ना, वो अन्नल्लाह लैसा बिज़ुल्लामिन लिल्अबीद। जब इंसान से नेमत छीन जाती है तो वो अल्लाह नहीं जुल्म करते, इंसान अपने नफ्स के हाथों ही अपना नुकसान करता है। एक आयत में आता है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंची वो तुम्हारे हाथों की कमाए हुए अमाल की वजह से था। तो इंसान को जिंदगी के अंदर जो भी मुसीबत पहुंचती है, तकलीफ पहुंचती है, वो क्यों पहुंचती है पता है आपको? इस आयत के अंदर हमें समझाया जा रहा है कि हम अल्लाह से शिकवा करते हैं ना, फला बंदे के ऊपर एक्सक्यूजेस पेश कर देते हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ, फला ने जुल्म किया, दूसरों को इल्ज़ाम देते हैं। तो अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि जो भी तुम्हें मुसीबत पहुंचती है वो मुसीबत तुम्हें तुम्हारे अपने हाथों की वजह से पहुंचती है, इसमें किसी और का कोई कसूर नहीं। हत्ता युगज्जिरु मा भी अनफुसिहिम, कि अल्लाह किसी कौम की हालत कि किसी कौम के लिए नेमत को नहीं चेंज करता, वो कौम अपने नफ्सों को बदल देती है तो फिर वो उसके मुताबिक नहीं रहती है। या फिर ये कह सकते हैं कि वो बंदा उस नेमत के काबिल ही नहीं रहता, तो फिर अल्लाह उस बंदे से नेमत देकर ऐसे बंदे को दे देते हैं जो उसके काबिल होता है। तो कुरान और सुन्नत के मुताबिक जो है हमें अपने मामलात को, अपने अहकामात को रखना चाहिए। तो जो कौम जो है कुरान और सुन्नत के मुताबिक ईमान रखती है, फिर दुनिया में उसको जलील और रुसवानी किया जाता। लेकिन जो कौमें अल्लाह को भुला देती हैं, अपने नफ्स को आगे रखती हैं, अपने नफ्स की पुजारी बन जाती हैं, अपने नफ्स में तब्दीली कर देती हैं, तो फिर उनसे वो नेमत वापस ले ली जाती है जो अल्लाह ने किसी भी सूरत में दी होती है। माल की सूरत में दी होती है, इखलाक की सूरत में दी होती है, खूबसूरती की सूरत में दी होती है, अच्छे प्यारे रिश्तों की सूरत में दी होती है। तो उस सब चीज़ों का हमें जहन में रखना चाहिए। कदअबि आलि फिरऔन वल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम, उनकी हालत आले फिरऔन और उनसे जो पहले हैं उन जैसी थी। यहाँ पे दोबारा से आप से लड़ने वालों को फिरऔन, और हालांकि उन्होंने फिरऔन वाले काम नहीं किए थे, लेकिन फिरऔन जैसी आदतें उनके अंदर भी थी। तो ये बात दोहराने से मकसद ये है कि पहली आयत की तकीद हो जाए। दूसरा ये कि पहली आयत के अंदर जो है इतनी तफसील से नहीं बताई बातें, बस इतना बताया है कि वो उन्होंने जुटलाया था तो अल्लाह ने उनको जो है सजा दी, उन्होंने कुफर किया। अब इस आयत के अंदर बताया जा रहा है कि उन्होंने सिर्फ कुफर नहीं किया था, कज़्ज़बू बिआयाति रब्बिहिम, उन्होंने आयात को जुटलाया था, मानते नहीं थे, इनकार कर दिया था, और उस वजह से उनको जो अजाब दिया गया वो क्या था कि उनको गर्क कर दिया गया।
وَكُلٌ كَانُوا ظَالِمِينَ, اور وہ سب کے سب اپنے اوپر خود ظلم کرنے والے تھے. یہاں پہ یہ کیوں آیا؟ کیونکہ اللہ نے پیچھے بتایا نا کہ اللہ کسی بھی انسان پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو اللہ کی طرف سے عذاب آتے ہیں یہ ظلم نہیں ہوتا, یہ انسان کا اپنے آپ پہ ظلم ہوتا ہے. اللہ ذرہ برابر بھی ظلم کرنے والا نہیں, اللہ کا کوئی ذاتی بیر نہیں ہوتا کسی کے ساتھ بھی کہ بلا وجہ کسی کو ہلاک کر دیں یا غرق کر دیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو انصاف پسند ہے. تو اگر ہم کسی مشکل کے اندر پڑے ہوئے ہیں یا پھر ہم پر مصیبتیں آئی ہیں, تو وہ ہم خود جو ہے اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. ہمارے خود کے اعمال ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم پہ عذاب آتا ہے, پریشانی آتی ہے, مصیبت آتی ہے. یہ پکی بات ہے, یہ لکھ لینا چاہیے. آفتیں, پریشانیاں, بے سکونی, بے چینی ہمارے برے اعمال کی وجہ سے آتی ہے. اور ایسے لوگوں کو کیا کہا گیا ہے؟ بدترین جانداروں میں سے, یعنی جانور کہا گیا. الدواب جو ہے یہ عموماً جانوروں کے لیے آتا ہے, لیکن چونکہ چلنے والے جانداروں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں اس لیے لوگ بھی اس میں آ جاتے ہیں. اس سے بات پتہ چلتی ہے کہ جو بندہ کفر اختیار کرتا ہے وہ انسانیت کے درجے سے گر جاتا ہے اور وہ حیوانوں کے اندر شمار کیا جاتا ہے. تو بے شک یہ لوگ بدترین جانداروں میں سے ہیں یا جانور میں سے ہیں اللہ کے نزدیک جنہوں نے کفر کیا اور وہ ایمان نہیں لائے. اور خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد کیا تھا اور پھر ثم ينقضون عهدهم في كل مرة, جو ہر بار اپنے عہد کو توڑ دیتے تھے اور وہ اللہ سے ڈرتے نہیں تھے. اب اس آیت کا پس منظر یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں گئے تو مدینہ میں تین طرح کے لوگ تھے. ایک تو تھے جو آپ کے ساتھ مہاجرین گئے تھے, دوسرے وہاں پہ انصار تھے جو انہوں نے بڑا اچھا ویلکم کیا اور اسلام لائے, اور جو تیسرا گروہ تھا وہ بنو قریظہ کا تھا, فساد پھیلانے والا گروہ. یہ گروہ جو ہے ان کے ساتھ میثاق مدینہ, اگر آپ نے اس کی کلاسز پڑھے ہوں تو میثاق مدینہ کی جو شکیں ہیں وہ اگر آپ دیکھیں سیرہ کی کتاب کے اندر, تو ان میں ایک یہ بھی تھا کہ اگر باہر سے آ کے کوئی تیسری جماعت ہمارے ساتھ لڑے گی تو ہم سب کٹھے مل کر, مسلم اور غیر مسلم بھی, دونوں یہود و نصارہ, یہود جو ہیں وہ بھی مل کر مقابلہ کریں گے. یہ ایک ان کی مساق مدینہ کا جو معاہدہ ایگریمنٹ ہوا تھا اس کے اندر یہ لکھا گیا تھا. اب ان کا کام یہ تھا کہ وہ اس معاہدے کو پورا کرتے, لیکن آپ جب مدینہ گئے تو آپ نے جا کے ایسے لوگوں کو اپنا ہمسایہ سمجھا, ان کے ساتھ باہمی تعاون کیا, معاہدہ کیا, لیکن اسلام کی بڑھتی ہوئی قوت کو دیکھ کر ان سے سہا نہ گیا, ان سے برداشت نہیں ہوا. یہ جو ہے بار بار معاہدے کی خلاف ورزی کرتے, جب بھی کوئی ان سے کوئی تیسرا بندہ آ کر مسلمانوں سے لڑتا تو یہ مدد نہ کرتے بلکہ اس کی حمایت کرتے. اور پھر جب ان کو کہا جاتا کہ معاہدہ کیا گیا تھا, ایگریمنٹ سائن ہوا تھا, تو کہتے اچھا ہم تو بھول گئے, ہمیں یاد ہی نہیں رہا. پھر بعد میں وہی حرکتیں کرنا شروع کر دیتے. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے الذین عاہدت منہم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة, جو ہر بار بار اللہ تعالیٰ کے رسول کا جو وعدہ ہے اس کو توڑ آتے ہیں, حتیٰ کہ اس وعدے کی اتنی زیادہ انہوں نے توہین کی کہ کعب بن اشرف جو کہ سردار تھا ان کا, تو کیا کیا اس پہ کہ بدر میں قریش کی شکست سے انتہائی اس کو پریشانی ہوئی, مکہ پہنچ گیا, جا کے جو مقتولین تھے قتل کرنے والوں کے وارث ان کے پاس جا کر ان کو پڑھ پڑھ کے اشعار سنانے لگا اور اس قریش کے نوجوانوں کے اندر مسلمانوں کے خلاف انتقام لینے کا شوق پیدا کرنے لگا یہ بندہ. ایسے بندوں کو اللہ تعالیٰ نے بدترین جانور کہا ہے. ایسے ہی ہیں جو لوگ جنہیں اس طرح کا لقب دینا چاہیے. تو اسلام کی طاقت کے آگے, اسلام کے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد تم نے توڑے اور اللہ کے رسول کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے, نقصان تو نہیں پہنچا سکتے لیکن اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ ڈاؤن کر دیتے ہیں. رحم لا یتقون, یہ ایسے لوگ ہیں جو ڈرتے ہی نہیں ہیں,
जिनके अंदर खौफ ही नहीं है, तो जब इंसान के अंदर से हया खत्म हो जाती है, इंसान के अंदर से अल्लाह ताला का तक्वा नहीं रहता, तो फिर इंसान के लिए कोई भी एग्रीमेंट पूरा करना, ये जो एग्रीमेंट्स करते हैं ना कंप्लीट, तो ये कैसे पूरे होते हैं, क्योंकि वही लोग एग्रीमेंट को अच्छे तरीके से पूरा करते हैं। एक तो जिन जो असूल परस्त बंदे होते हैं, और आज के दौर में जिनके अंदर खुदा खौफी है, इज्जत और ईमानदारी के साथ काम करने वाले, सिर्फ वही लोग हैं जिनके अंदर अल्लाह का खौफ है हमारे मुआशरे के, वरना हर दूसरा बंदा जो है इस तरह से बात करके मुकर जाने की कोशिश करता है। तो से भी मैं बात पता चलती है कि एग्रीमेंट करके उस पर पूरा उतरना चाहिए जो आपने वादा किया होता है। अगर आप पूरा नहीं होता तो फिर कुरैशी मक्का की तरह हम अहद तोड़ने वालों में शामिल हो जाते हैं। फ़इम्मा तस्कफन्नहुम फिल हर्बी फशर्रिद बिहिम मिन खल्फहुम लअल्लहुम यज़्ज़करून। और अगर आपको ये लगता है या फिर आप इनको मैदान जंग में पाएं, ये लोग मैदान में आए जंग में आए, तो फिर ये ना हो कि तुम एग्रीमेंट की वजह से इनको कुछ कहो ना, इन्होंने तुम्हारे साथ बुरा किया, तो जब इनको तुम इनके सामना हो इनका मैदान जंग में, तो फिर इनको इतना मारो, फशर्रिद शर्रिद तशरीद कहते हैं ऐसी सजा जिसे देखकर दूसरे भाग जाएं, शर्रद युशर्रिद तशरीद यानी ऐसी सजा जिसको देखकर लोग भाग जाएं, इतना ऐसा मारो इनको कि इनके जो पीछे वाले हैं फशर्रिद बिहिम मिन खल्फिहिम जो इनके फॉलोअर्स हैं इनका पूरा काफिला है वो डर कर भाग जाए और वो नसीहत पकड़े। तो इससे ये भी बात पता चलती है कि मुसलमानों को ताकतवर होना चाहिए मुकाबला करने के लिए, कि इतनी उसकी दहशत और रोब हो कि वो एक को मारे तो पूरा काफिला डर जाए। तो ताकतवर मोमिन कमज़ोर मोमिन से बेहतर होता है, इसलिए मोमिन बनने के साथ साथ अपनी सेहत तो तंदुरुस्ती का भी हमें ख्याल रखना है कि हमने कमज़ोर मोमिन नहीं बनना, हमें ताकतवर मोमिन बनना है कि हम हालात का मुकाबला कर सकें। क्या पता चला इस आयत से कि जिससे तुम्हारा मुसलमानों का मुआहदा हो तो ऐसी मार मारनी चाहिए कि वो मरूब हो जाए, खौफजदा हो जाए, इन्हें ऐसी इबरत हासिल हो कि मुआहदे की खिलाफ वर्जी का आइंदा नाम भी ना ले। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गर्चे इससे पहले यहूद बनो नज़ीर और बनो कैनका की जलावत वतनी पर ही बस इक्तफा किया था, लेकिन जब बनो कुरैज़ा ने मुसलसल अहद को तोड़ा तो फिर और हुंदक के वक़्त ऐन वक़्त में आकर उन्होंने मुआहदा ख़त्म कर दिया, एग्रीमेंट पूरा ना किया, फिर उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इबरतनाक सजा दी। 600 बालिग मर्दों को कत्ल करवाया गया जिनमें एक जंगी मुजरिम औरत भी थी और औरत और बच्चों को गुलाम बनाया गया। तो आज मुसलमानों का रोब क्यों नहीं है गैर मुस्लिम पर, क्योंकि मुसलमानों के अंदर अहद पूरा करने वाली और दूसरा ये है कि ईमान की ताकत नहीं है, अहकामात हैं आमाल नहीं हैं। ऐशो इशरत की मुसलमान अपनी ज़िंदगी जीना चाहते हैं, नाहली और ऐशो इशरत की, तो जिसकी वजह से फिर उनके लिए मुश्किल होता है जाकर मुकाबला करना। और इस वजह से मेरी बात पता चलती है कि इंसान को जो है बड़ा नरम दिल होना चाहिए, लेकिन जहाँ पे उसको थोड़ी सख्ती करनी पड़े तो वो सख्ती वाला मामला इतना सख्त हो कि उससे फिर बाकी भी इबरत हासिल करें, लअल्लहुम यज़्ज़करून, बाकी लोग भी नसीहत पकड़ें। मसलन पेरेंट्स के मामले में ऐसा होता है, पेरेंट्स को बहुत मोहब्बत देनी चाहिए अपने बच्चों को, लेकिन कुछ रूल्स ऐसे होने चाहिए, असूल ऐसे होने चाहिए कि उनके तोड़ने पर जो पनिशमेंट दी जाए वो इतनी संगीन हो कि आइंदा कोई पनिशमेंट को देखते हुए वो काम ही ना करें। वइम्मा तखाफन्ना मिन कौमिन खियानतन, अगर आपको ये डर लगता है कि कोई कौम आपके साथ खियानत करेगी, यानी आपको आपके एग्रीमेंट को तोड़ देगी, तो फिर आपको क्या करना चाहिए, आप भी उसी वक्त
उसके सामने आके एग्रीमेंट खत्म कर दें, फंबिल इलैहिम अला सवा, फेंक दीजिए अपने हाथ को उनकी तरफ बराबरी पर, यानी ऐन वक्त पे आकर उन्होंने कहा हमारा कोई एग्रीमेंट नहीं, अब जंग शुरू होगी, हमने आपका कोई साथ नहीं देना। अब अल्लाह के रसूल को अगर पता है कि ये लोग ऐसे खयानत करेंगे तो फौरन से आप भी अपना ऐलान कर दें कि मुझे भी आपके साथ कोई मुआहदा नहीं रखना, अब आपके साथ जो भी होगा जंग होगी। ठीक है, छुप के नहीं कहना, यानी मुसलमानों को ये नहीं कहा गया कि आप भी छुप छुप के अखद को तोड़े, मुआहदे को तोड़े। अगर आपको तो आपको तोड़ना है तो सरे आम खुलम खुला आपने अपने एग्रीमेंट को खत्म करना। और ऐलान करके, क्योंकि मुस्लिम इस्लाम जो है ना खयानत नहीं सिखाता। इस्लाम एक बहुत खूबसूरत दीन है जो दूसरे लोगों के साथ भी अच्छे तरीके के साथ पेश आने का हुक्म देता है। तो इसलिए जब हम कुफार से अपने अहद को ख़त्म करें तो उनको वाज़े तौर पर बताना चाहिए कि हम ये काम नहीं कर सकते, मेरा और तुम्हारा कोई भी वादा नहीं है, फिर जंग होगी। और फिर इससे ये बात पता चलती है कि अगर कोई कौम वाले आपके साथ मुआहदा ख़त्म कर देते हैं तो फिर आपको बगैर इन्फॉर्म किए आप उनके साथ जंग कर सकते हैं, उनको इन्फॉर्म किए बिना उनके साथ जंग की जा सकती है। जब आपको अल्लाह ताला ये तौफीक अता कर दें कि आप ये जान लें कि सामने वाली जो औरत है या मर्द है वो खाइन है, हमारे एग्रीमेंट को पूरा नहीं करेंगे, तो फिर आपको जलने कुड़ने की बजाय आपको भी उनकी ही जुबान में जवाब देना चाहिए। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल खाइनीन, बेशक अल्लाह ताला खयानत करने वालों को पसंद नहीं करता। इसके बारे में एक बड़ा प्यारा वाकया है कि इसकी मिसाल दी गई है कि मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु रूमियों की सरजमीन की तरफ कूच कर रहे थे, और रूम का और आपका वादा था कि जब तक मुद्दत नहीं ख़त्म हो जाती अचानक उन पर हमला नहीं करेंगे। तो जब उन्होंने देखा कि एक बुजुर्ग पास सवारी पर सवार है और वो कह रहा है कि अल्लाह पर अहद पूरा करना है, अहद तोड़ना नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसका किसी कौम के साथ कोई अहद हो तो हर किस ना कोई गिरा खोले ना उसे बांधे, यहाँ तक कि उसकी मुद्दत ख़त्म हो जाए, या बराबरी की बुनियाद पर इनका अहद इनकी तरफ फेंक। तो ये हदीस जब हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को पहुँची तो वापस आ गए और जंग ने की। इतना बड़ा काफिला लेकर आज के दौर में तो हम कोई चेंजिंग करनी हो तो थोड़ी सी तब्दीली कर देते हैं, तो उस वक़्त में इतना लंबा काफिला था, उन सबको बताना ही एक बड़ी बात थी। इस आयत से हमारे लिए क्या लर्निंग पॉइंट्स हैं, हमने क्या सीखा कि हमें अपने दुश्मनों के साथ भी जब खयानत नहीं करनी। अल्लाह ताला दुश्मनों के साथ खयानत करने वालों को भी पसंद नहीं करता। तो दुश्मन के साथ जब हमने मुआहदा ख़त्म करना है, तोड़ना है, तो उसका इजहार खुलम खुला करना है, और वो तब करना है जब किसी कौम के बारे में शक होगा। ये नहीं है कि आप एक कौम आपके साथ सिंसियर है तो आप उनके साथ मुआहदा ख़त्म कर दें, जब आपको लगे कि वो खाइन है तो फिर जैसे
वो एग्रीमेंट ख़त्म करे, आप भी फौरन उनके साथ एग्रीमेंट ख़त्म करके तो आप उनके साथ जंग कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी सूरत में कोशिश करनी चाहिए कि अपने मामलात के अंदर खयानत ना करें, क्योंकि अल्लाह ताला को खयानत करने वाले लोग पसंद नहीं होते, और ये बहुत बड़ी खयानत है कि जब आप एक चीज़ को, एक एग्रीमेंट को साइन करते हैं, ये ज़रूरी नहीं साइन हो, ऐसे ही आम सी बात है, कॉमन सी बात है, यानी आप कोई बात कहते हैं कि ऐसे होगा, फिर उसके ऊपर आप उतरते नहीं हैं पूरा, तो फिर वो खयानत ही होती है, ठीक है। इससे दूसरे इंसान के जज्बात जो मुंसलिक होते हैं, एक मेंटली तौर पर हमने किसी को एक होप दी होती है, उम्मीद दी होती है, तो जब हम अचानक से मतलब ये जो खुलम खुला बताना या फेंक देना, इसका मतलब ये कि आप अपने जहनी तौर पे आप ये नहीं कह सकते कि हमने कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना, हमने एग्रीमेंट नहीं करना, अब हम लोगों को बताया भी नहीं है कि आपने ये ख़त्म कर दिया, तो ऐसे ही आप अपने जहन पे ख़त्म करके अचानक उन पे हमला कर देते हैं और जाके कहते हैं हमने तो एग्रीमेंट ख़त्म कर दिया, तो ये अच्छा अंदाज़ नहीं है, इससे इस्लाम ने मना किया है। तो यही बात हमारे रोज़मर्रा मामलात में आ जाती है कि अगर हमने किसी के साथ कोई वादा किया है, कोई बात की है, या किसी चीज़ के बारे में कोई एग्रीमेंट किया है कि हम ऐसा करेंगे, ऐसा कर लेंगे, या कोई भी बात हो जाती है, तो आप अपने जहनी तौर पर खुद ही इनकार करके सामने वाले को नहीं बताते, और सामने वाला उम्मीद के साथ बंधा रहता है, तो और फिर एक उसके जज्बात में मुंसलिक हो जाते हैं, तो सूरत के अंदर हम दूसरों को हर्ट करते हैं, तो वो खयानत हो जाती है। इसलिए इन तमाम चीज़ों से हमें परहेज़ करना चाहिए, किसी भी मामले के अंदर जब हम कोई बात करते हैं तो उस बात को करते वक्त थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, ताकि हमसे किसी के हक में ज्यादती ना हो जाए। तो अब आज की आयात के अंदर चंद अहम बातें थी, तो उसमें से सबसे जो खूबसूरत आयत है, आयत नंबर 53, इस पे तदब्बुर करना है और गौर फिक्र करना है कि हमारी ज़िंदगी के अंदर अगर मुश्किलात आ रही हैं तो वो क्यों आ रही है, हमारे अंदर कौन सी ऐसी बुराइयां हैं जिसकी वजह से हमारी नेमतें कभी छिन जाती हैं, कभी आ जाती हैं, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो भी ठीक करने वाली हैं। तो जब हम तदब्बुर करेंगे, गौर फिक्र करेंगे, अपना एहतसाब करेंगे, अपनी इसलाह करेंगे, तो फिर हमें अपनी मिस्टेक्स नज़र आएंगी। जब अपनी मिस्टेक्स नज़र आएंगी तो फिर हम आगे कदम बढ़ाएंगे इसलाह की जानेब, खुद को बदलने की तरफ। अल्लाह सुब्हान तआला हमें ऐसा शऊर अता करे कि हम जो है अपनी हालत को बदल कर अल्लाह ताला की अतात और मर्जी के मुताबिक कर सके। वो आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك ترغب.